Hello, all my viewers, and today I'm going to solve this question from irodov, and the chapter is work power energy. The question is saying a locomotive of mass m starts moving so that its velocity varies according to the law v is equal to a root s, where a is constant and s is the distance covered. Find total work done performed by all the forces which are acting on the locomotive during फर्स्ट 30 सेकंड्स आफ्टर बिगिनिंग द मोशन। तो कितना काम किया होगा सबने इस लोकोमोटिव पे, ऑब्जेक्ट पे, टोटल वर्क डन कितना होगा इन 30 सेकंड्स में। सो वर्क डन हो सकता है इस पे कि कौन कौन सी फोर्स लग रही है हमको नहीं पता, तो हम अलग अलग वर्क डन नहीं निकाल सकते, लेकिन वी नो बाय वर्क एनर्जी थ्योरम कि जो वर्क डन होता है इट इज इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो ये हमें काइनेटिक एनर्जी निकालना पड़ेगा, उसके लिए हमको स्पीड गिवन है ए रूट एस। अब परेशानी क्या है कि हमको फंक्शन ऑफ टाइम चाहिए और ये फंक्शन ऑफ एस है, तो वो आप कर सकते हैं कि वी कैन कन्वर्ट दिस रिलेशन इनटू एज अ फंक्शन ऑफ टाइम। तो v को पुट कर लेते हैं डी एस बाई डी टी एंड दिस इज ए रूट एस। सो डी एस इक्वल टू एस की पावर -2 ए डी टी। नाउ इंटीग्रेट बोथ साइड, सो दिस इज इक्वल टू 2 रूट एस इक्वल टू ए टी। 0 से s बोल दो, 0 से t बोल दो, सो s इज इक्वल टू a square t square by 4, and we can find velocity also ds by dt. So velocity निकल के आएगी a square by 4 into 2t. So this is a square t by 2. This is velocity. Now हमें फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है काइनेटिक एनर्जी। सो देख सकते हैं काइनेटिक एनर्जी t इक्वल टू 0 पे स्टार्टिंग में कितनी होगी, यहाँ टाइम 0 पुट कर लें आप, तो वेलोसिटी 0 होगी। सो काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू हाफ m v स्क्वायर माइनस इनिशियल इज 0, तो ये स्पीड 0। दिस इज इक्वल टू हाफ m v स्क्वायर कर लेते हैं, तो a4 t स्क्वायर बाय 4, तो दिस इज m a4 t स्क्वायर बाय 8, एंड दिस इज वर्क डन बाय ऑल द फोर्सेस जो भी इस पे लग रही होंगी। तो इस तरीके से हम डायरेक्टली टोटल वर्क डन निकाल सकते हैं अगर हमको काइनेटिक एनर्जी या स्पीड पार्टिकल की पता हो तो। आई बिलीव कि आप लोग क्वेश्चन क्लियर होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।